Wish to study and settle abroad? With India's most trusted company, more than 3,000 plus visas in the past year. Meet international delegates. Get scholarship up to rupees 40 lakhs. More than 2,000 plus programs to choose from. Awarded number one consultant by Canadian and American institutes. Visit www.landmarkimmigration.com. ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਅਜੀਤ ਵੈਬ ਟੀ ਵੀ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਾਂ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਕੌਰ ਅਤੇ ਅਜੀਤ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਇਸ ਬੁਲੇਟਿਨ ਵਿੱਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰਦੇ ਹਾਂ ਅੱਜ ਦੀਆਂ ਖਾਸ ਖਾਸ ਖਬਰਾਂ 'ਤੇ। ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਅਤੇ ਸ਼ਹੀਦ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦੇਵੇ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਦਾ ਦਰਜਾ, ਕਿਹਾ ਮਨੀਸ਼ ਤਿਵਾੜੀ ਨੇ। ਵਿਆਹ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਆ ਰਹੀ ਗੱਡੀ ਅਤੇ ਬੱਸ ਦੀ ਟੱਕਰ, 4 ਦੀ ਮੌਤ, 3 ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀ। ਝੋਨੇ ਦੀ ਪਰਾਲੀ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲਾਉਣ ਵਾਲਿਆਂ 'ਤੇ ਹੋਵੇਗੀ ਕਾਨੂੰਨੀ ਕਾਰਵਾਈ, ਕਿਹਾ ਸਾਧੂ ਸਿੰਘ ਧਰਮਸੋਤ ਨੇ। ਰਿਸ਼ਤਾ ਟੁੱਟਣ ਤੋਂ ਦੁਖੀ ਲੜਕੀ ਵੱਲੋਂ ਖੁਦਕੁਸ਼ੀ ਤੇ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦਾ ਦਾਅਵਾ, ਕਰਤਾਰਪੁਰ ਲਾਂਘੇ ਦੇ ਉਦਘਾਟਨ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੇ ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ। ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਮੁੱਖ ਖਬਰਾਂ ਦਾ ਵਿਸਥਾਰ ਤੇ ਕੁਝ ਹੋਰ ਅਹਿਮ ਖਬਰਾਂ। ਸ਼੍ਰੀ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਹਲਕੇ ਤੋਂ ਸੰਸਦ ਮੈਂਬਰ ਮਨੀਸ਼ ਤਿਵਾੜੀ ਨੇ ਕੇਂਦਰ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਕਿਹਾ ਏ ਕਿ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਅਤੇ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਨੂੰ ਦੇ ਕੇ ਸ਼ਹੀਦਾਂ ਦਾ ਮਾਣ ਵਧਾਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਜੋ ਵੀਰ ਸਾਵਰਕਰ ਨੂੰ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਦੇਣ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ, ਇਸ 'ਤੇ ਉਸਦੇ ਪਿਛੋਕੜ ਵੱਲ ਝਾਤ ਮਾਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਜੇਕਰ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਅਵਾਰਡ ਦੇਣਾ ਏ ਤਾਂ ਉਹ ਮਹਾਨ ਸ਼ਹੀਦਾਂ, ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ, ਰਾਜਗੁਰੂ ਸੁਖਦੇਵ ਅਤੇ ਊਧਮ ਸਿੰਘ ਵਰਗੇ ਯੋਧਿਆਂ ਨੂੰ ਸਮਰਪਿਤ ਕਰੇ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਮੋਹਾਲੀ ਏਅਰਪੋਰਟ ਦਾ ਨਾਂ ਵੀ ਸ਼ਹੀਦ ਭਗਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਨਾਂ 'ਤੇ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ। ਉਹਨਾਂ ਇਸ ਸੰਬੰਧੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਨੂੰ ਪੱਤਰ ਵੀ ਲਿਖਿਆ ਏ ਕਿ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਨੇ ਆਪਣੇ ਚੁਣਾਵ ਘੋਸ਼ਣਾ ਪੱਤਰ ਮੇਂ ਮਹਾਰਾਸ਼ਟਰ ਮੇਂ ਇਹ ਬਾਤ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਸਾਵਰਕਰ ਕੋ ਭਾਰਤ ਰਤਨ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਏ। ਹਮਾਰਾ ਇਹ ਮਾਨਨਾ ਹੈ कि सावरकर से पहले भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और शहीद ऊधम सिंह को प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी को भारत रत्न देना चाहिए। हम भारत सरकार से आह्वान करना चाहते हैं कि भगत सिंह, राजगुरु, सुखदेव और शहीद ऊधम सिंह को आप भारत रत्न से सम्मानित करें। इन चार महानुभाव को आपको औपचारिक तौर पर शहीद आज़म का दर्जा देना चाहिए और जो चंडीगढ़ का हवाई अड्डा है, जो मोहाली में है, उस हवाई अड्डे का नाम बदलकर शहीद भगत सिंह, शहीद आज़म भगत सिंह के नाम पे तुरंत रखा जाना चाहिए। और इस चीज़ का पिछले 5 साल से ये जो राष्ट्रवाद की बात करते हैं भाजपा वाले, खासकर मनोहर लाल खट्टर की सरकार इस चीज़ का विरोध करती आई। ਮੋਗਾ ਵਿਖੇ ਸ਼ੁੱਕਰਵਾਰ ਰਾਤ ਭਿਆਨਕ ਸੜਕ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ 4 ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ, ਜਦਕਿ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ 3 ਲੋਕ ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਦੇ ਸਮਾਗਮ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਬਰਨਾਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਤਾਜੋਕੇ ਪਿੰਡ ਵਾਪਸੀ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਰਾਹ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਬਲੈਰੋ ਗੱਡੀ ਨੂੰ ਇੱਕ ਤੇਜ਼ ਰਫ਼ਤਾਰ ਬੱਸ ਨੇ ਟੱਕਰ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ। ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਵਿੱਚ 3 ਦੀ ਹਾਲਤ ਬੇਹੱਦ ਗੰਭੀਰ ਦੱਸੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮਿਲੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਮੁਤਾਬਕ ਬਰਨਾਲਾ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦੇ ਤਾਜੋਕੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬਰਾਤ ਮੋਗਾ ਗਈ ਸੀ, ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਬਲੈਰੋ ਗੱਡੀ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਗੱਡੀ ਮੋਗਾ ਬਰਨਾਲਾ ਹਾਈਵੇ 'ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸਿਓਂ ਆ ਰਹੀ ਮਾਲਵਾ ਬੱਸ ਸਰਵਿਸ ਦੀ ਇੱਕ ਨਿੱਜੀ ਬੱਸ ਨਾਲ ਟਕਰਾ ਗਈ। ਇਸ ਹਾਦਸੇ ਵਿੱਚ ਗੱਡੀ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤਬਾਹ ਹੋ ਗਈ। ਬੱਸ ਡਰਾਈਵਰ ਅਜੇ ਫਰਾਰ ਦੱਸਿਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਏ। ਮ੍ਰਿਤਕਾਂ ਦੀ ਪਛਾਣ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਵਿੱਚ 2 ਬੱਚੇ ਵੀ ਸ਼ਾਮਿਲ ਨੇ। 3 ਗੰਭੀਰ ਜ਼ਖਮੀਆਂ ਨੂੰ ਮੋਗਾ ਰੈਫਰ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਏ ਅਤੇ ਬਾਕੀ 2 ਦਾ ਇਲਾਜ ਨਿਹਾਲ ਸਿੰਘਵਾਲਾ ਦੇ ਦੀਪ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਹੋ ਰਿਹਾ ਏ। ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਮੇਨ ਹਾਈਵੇ ਜਾ ਰਹੀ ਆ, ਇੱਥੇ ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰਕ ਮੈਂਬਰ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਪਿੰਡ ਤਾਜੋਕੇ ਹੈਗਾ, ਜ਼ਿਲ੍ਹਾ ਬਰਨਾਲਾ, ਅਤੇ ਉਹ ਮੋਗੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਿਆਹ ਸਮਾਗਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਵਾਪਸ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਵਕਤ ਕਰੀਬ 7:45 ਵਜੇ ਦੇ ਲਗਭਗ ਇੱਕ ਬੱਸ ਮਾਲਵਾ ਬੱਸ ਵਾਲਿਆਂ ਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਉੱਪਰ ਨੰਗਲ ਡੈਮ, ਫਿਰੋਜ਼ਪੁਰ ਨੰਗਲ ਡੈਮ ਲਿਖਿਆ, ਅਤੇ ਉਹ ਬਰਨਾਲੇ ਸਾਈਡ ਤੋਂ ਮੋਗੇ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀ ਅਤੇ ਇਹ ਪਰਿਵਾਰ ਵਾਲੇ ਮੈਂਬਰ ਮੋਗੇ ਤੋਂ ਬਰਨਾਲਾ ਵੱਲ ਨੂੰ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਤਾਂ ਜਦੋਂ ਇਹ ਬੋਡੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਜਿੱਥੇ ਇੱਕ ਪੁਲਿਸ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਨਾ, ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੇ ਤਾਂ ਬੱਸ ਵਾਲੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਲੈਰੋ ਗੱਡੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਬੱਸ ਮਾਰ ਦਿੱਤੀ, ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਮੌਕੇ 'ਤੇ ਹੀ 4 ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਦੀ ਮੌਤ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਵਾਰ 3 ਸੀਰੀਅਸ ਜ਼ਖਮੀ ਆ ਅਤੇ 2 ਹੋਰ ਵਿਅਕਤੀ ਜ਼ਖਮੀ ਹੋ ਗਏ।
जलालाबाद जिमनी चोण विच कांग्रेसी उम्मीदवार रमिंदर आवला दे चोण प्रचार विच शामिल होण लई श्री मुक्तसर साहिब विखे पहुंचे पंजाब दे जंगलात मंत्री साधु सिंह धर्मसोत ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस दौरान कहा कि जिमनी चोणा विच लोग अकाली भाजपा गठजोड़ नूं करारी हार देणगे ते 2.5 सालां दी कैप्टन सरकार दी चंगी कारगुजारी नूं वोटां देणगे। उन्होंने कहा कि जलालाबाद विच इस वार लोग सुखबीर बादल नूं वापस तोरनगे। उन्होंने कहा कि श्री गुरु नानक देव जी दे 550 साल प्रकाश पुरब नूं लैके जंगलात विभाग वल्लों पंजाब भर विच बूटे लगाए गए ने। उन्होंने झोने की पराली को अग लगाने के सवाल के जवाब में कहा कि यह बहुत माड़ा रुझान है, धुए नाल मनुखता ते जीव जंतुआ पशु पंछियों की सेहत को भारी नुकसान पहुँचता है। उन्होंने कहा कि पराली को अग लगाने वाले खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। बहुत मैं समझदा कि जंगलात विभाग ने पिछले साल भी असी पहली बारी होया किसी सरकार ने आप हरियाली ऐप असी चालू की और फ्री बूटे लोगों नूं दिते सारियां सोसाइटियां नूं सारे लोगों नूं धार्मिक जथेबंदियों नूं और लोगों ने पूरे 2 करोड़ बूटे असी पिछे ला दिते। और इस वेरी जिहड़ा है कैप्टन साहब की और साडी सोच सारियां दी कि साढ़े जिउंदे जी असी भाग वाले हैं सारे ही कि गुरु महाराज जी का पहली पातशाही गुरु नानक देव जी महाराज जी का 550वां गुरपुरब है असी देख रहे हैं और लोगों को मैसेज दिता है हर पिंड 550 बूटे और लग के मुकम्मल हुए हैं लोगों ने लाए ने। वातावरण की संभाल वास्ते सब तो वड्ड यही है कि वातावरण को साफ करने वास्ते साढ़े एक ऑक्सीजन वास्ते जिन्ने वध बूटे लगावे वह फायदा होगा और एक साफ सफाई रखने वास्ते सानू अपनी जिम्मेवारी भी बनती है। बिल्कुल किसी साड़नी नहीं चाहिए और मैं समझदा जिहड़े झोने की पराली साड़ के धुआं लोगों को देगा और एक तरह की एक लोगों की जान को खतरा है किसी को दमे की बीमारी है किसी को साह की बीमारी है वो जो नुकसान होंगे उन्होंने लोगों करके होंगे जिहड़े अपने छोटे जे हित वास्ते छोटी जी खेतल वास्ते पराली अग लाते। बिल्कुल लवेंगे एक्शन जो बनता है कानूनी बनता है वह लवेंगे। अमृतसर के नज़दीकी पिंड चेतनपुरा विच एक 27 साल लड़की वालों जहरीला पदार्थ निगल के खुदकुशी करन दा मामला सामने आया है। लड़की के पिता ने जानकारी देंदिया दस्या कि गुरद्वारा साहिब के एक बाबा ने फोन करके उन्होंने जवाई नूं गलत जानकारी दी जिस तों बाद उन्होंने रिश्ता तोड़ दिता जिस तों बाद दुखी होकर लड़की ने खुदकुशी कर ली। उसके पिता ने कहा कि पुलिस वालों कोई कार्रवाई ना होने उन्होंने लड़की की मृतक देह नूं पिंड दे चौंक विच रख के धरना प्रदर्शन किया। उस तो बाद पुलिस मौके ते पहुंची ते कार्रवाई का भरोसा दिता। धरना ही कहने दोषी बंदा गिरफ्तार किया जाए तो पुलिस ने सू कहा वा कि अं झाड़ी डंग अज कल अरैसट कर लेने बंदा अने कहा जो नहीं करोगे अरैसट बंदा तो अं फिर कल जो फिर इतना ही धरना व्डा धरना लावे व्डे पद्धर से अजे तो अं सरकार लाश लैके आए हाँ तो जे ना दसिया ना दो तिना ने सू गिरफ्तार ना किया तो दो व्डा धरना ला के बहवे इतने लड़की तो निकजीत सिंह है जी वो ग्रंथी गुरद्वारे साढ़े चेतनपुरे च तो एक वो जो लड़का जिन्हें मंगी ही उन्हें जवाब दिता तो क्यों दिता कुड़ी ने आन के इस चक्कर अणख दे मारी उन्हें कुछ खा लिया भी मेरे तो मर जाना ही चंगा जरा मैंने जवाब देता लोगों ने लगना कि गलों दिता वो दोषी ये उन्होंने को गया वा तो वह जवाई साढ़े भड़का के आया वा भड़का के आन के तो मुड़ के कार्रवाई फिर की पुलिस प्रशासन ने कहा जी अं कल तक गिरफ्तार कर लेने कल तक अं बंद अरैसट करा थोड़ा परचा भी दर्ज होगा सब कुछ होगा अं कहे नहीं होगा तो अं चौं दिन तक वे पद्धर से धरना देंगे फिर इतने इस ही जगह पर चेतनपुरे की गुस्सा गुरनाम सिंह ने उन्हों की बेटी है उन्होंने मैरिज एंगेजमेंट हुई सी तो 5 तरीक के हम उन्होंने ब्याह दिता सी जी ची पिंड चीचे तो कुछ दिन पहला वह मतलब लड़की के हसबेंड वालों उन्होंने ना करती तो लड़की की डैथ हो गई जी परसों शामा असी कल इन्हों ने बयान लिखे 174 की कार्रवाई करती सी अज इन्होंने इतने धरना लाया से भी सानू शक आ साडे पिंड का गुरद्वारे का ग्रंथी है एक तो उन्होंने जो प्रौना से भी उन्होंने करके इन्हें कुछ खाधा वा तो उन्होंने सवेर का टाइम दिता जी जो बन की कार्रवाई कर देंगे जी हाँ जी धरना चुक लिया गया जी सर जिहड़ा ग्रंथी सिंह आ उहदे उहदे वल्लों कहा जा रहा है कि उन्हें काफ़ी लड़के नूं अप्रोच करके मिसगाइड किया तां करके सारा कुछ होया हाँ जी हुण कह रहे जी जो बयान देणगे बयान लिखणगे उहदे मुताबिक असीं कार्रवाई कर देंगे।
करतारपुर साहिब लांघे नूं लै के पाकिस्तान दे विदेश मंत्री शाह महमूद दा इक वड्डा बयान सामने आया है। कुरैशी ने दस्या कि पाकिस्तान 9 नवंबर नूं करतारपुर लांघे दा उद्घाटन करेगा। इस मौके उन्हां इह दावा करदिआं कहा कि भारत दे साबका प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने करतारपुर लांघे दे उद्घाटन समारोह विच आउण दा पाकिस्तान वल्लों भेजिआ सद्दा स्वीकार कर लिया है। कुरैशी ने कहा कि मनमोहन सिंह ने कहा है कि वह उद्घाटन समारोह में आएंगे पर एक मुख मेहमान वजो नहीं सगों एक आम आदमी वांग। उन्होंने कहा कि असी उन्हों का स्वागत करांगे वह आम आदमी की तरह आन या फिर मुख मेहमान वजो। पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह वल्लों मुकेरिया तो कांग्रेस के उम्मीदवार श्रीमती इंदू बाला के हक में एक रोड शो कढ़िया गया। यह रोड शो तलवाड़ा के नज़दीक अड्डा सत्वा रली तो एक रैली करके शुरू किया गया। इस मौके कैप्टन अमरिंदर सिंह ने संबोधन करदिया कहा कि उन्होंने मुकेरिया हलका अडोप्ट कर लिया है तो इस हल्के की ओ नुहार बदल देंगे। इन्हों का परिवार डॉक्टर केवल कृष्ण जी मेरे सीनियर साथी रहे, 7 बार MLA रहे, इतों मिनिस्टर रहे, साढ़े वित्त मंत्री रहे और जो मेरी पिछली सरकार सी 2002 तो 7 तक साढ़े विधानसभा के स्पीकर रहे। बहुत काबिल एक इंसान कुदरती तो सारे जाना पैदा, उन्होंने बेटे ने सामभिया वो भी सदा पहला ही उन्होंने समय तो पहला ही आ गया, उन्होंने भी जाना पाया। लेकिन ये जो बीमार रहे नैचुरली जो कोई बीमार होंगे इन्हें जिन्ना उन्होंने करना चाहता इन्ना काम नहीं होंगे। लेकिन मैं थोनू आज ये भरोसा ये देना कि जिथे ताई ये हलका है थोड़ा ये मैं हूँ अपना थोड़ा हलका अपना रहा और इंदू बाला जी ने काम सारे जिहड़े अपने डिवेलपमेंट वास्ते ने मैं करके दूंगा, यदि किसी को कोई शक नहीं होनी चाहिए। उत्तर प्रदेश के DGP ने हिंदू महासभा के साबका प्रधान कमलेश तिवाड़ी कतलकांड मामले में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करदिया कहा कि इस कतलकांड सारे दोषियों की पछाण हो गई है तो 24 घंटिया के अंदर उन्होंने इस कतलकांड का पर्दाफाश कर दिता है। उन्होंने दसिया कि एक कांड का लिंक गुजरात नाल जुड़िया होया है। रशीद पठान नाम का व्यक्ति इस कतलकांड का मुख्य दोषी है जबकि दूसरे व्यक्ति का नाम अशफाक शेख है। उन्होंने यह भी दसिया कि कतल के नाल संबंधित CCTV फुटेज में जो व्यक्ति दिखाई दे रहे हैं ये इन्होंने ही सूरत तो मठियाई ते चाकू खरीदया सी ते हत्या नूं अंजाम देने दे लई UP गए सन। हालांकि इन्हों का किसी अतवादी संगठन नाल कोई संबंध नहीं है। इस दे नाल ही उन्हें यह भी दसिया कि भड़काऊ भाषण भी इस कतलकांड की वजह रहा है। जलंधर के थाना मकसूदा की पुलिस ने एक औरत नू अद्धा किलो हैरोइन समेत गिरफ्तार किया है। ये औरत दिल्ली की रहने वाली दसी जा रही है। जानकारी देंद्या DSP ने कहा कि पुलिस ने पिंड लिदड़ा दे कोल नाकेबंदी की हुई सी। एक मुखबर तो इतलाह मिली कि यह औरत नशे की वड्डी खेप सप्लाई करन जा रही है। पुलिस ने बस नू रोक के जदों उस औरत की तलाशी ली तो उस किलो अद्धा किलो हैरोइन बरामद की गई। पुलिस ने उसनू अदालत विच पेश करके 3 दिन का रिमांड ले लिया है ते अगे दी कार्रवाई विच जुट गई है। किसी देश सेवक दे वल्लों सानू इतलाह मिली सी कि एक लेडी जिहड़ी है बस राही हैरोइन का धंधा करती है, दिल्ली तो हैरोइन लैके पंजाब दे विच सप्लाई करती है, वो आ रही है ते जिस दे उत्ते SHO रमनदीप सिंह मुख अफसर थाना मकसूदा ਦੀ ਯੋਗ ਅਗਵਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਾਕਾਬੰਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਗਵਾਈ CC ਵਿਧੀ ਕੌਰ ਨਾਲ ਲੇਡੀ ਫੋਰਸ ਨਾਕੇ ਦੇ ਤਨਾਸੀ ਕਿ ਬੱਸ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇੱਕ ਲੇਡੀ ਜਿਸ ਦੀ ਉਮਰ 30-32 ਸਾਲ ਹੈ ਉਹ ਉਤਰੀ। ਜਿਹਨੂੰ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਪਤਾ ਪੁੱਛਿਆ, ਜਿਹਨੇ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਵਿਦਿਆ ਬਹਾਦਰਾ ਦੱਸਿਆ, ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਦਾ ਨਾਮ ਰਾਜ ਬਹਾਦਰਾ ਦੱਸਿਆ ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਵੈਸਟ ਬੰਗਾਲ ਕੈਲਕਟਾ ਦੀ ਰਹਿਣ ਵਾਲੀ ਹੈ। ਉਸਦੀ ਨਿਯਮਾਂ ਦੇ ਅਨੁਸਾਰ ਉਹਨੂੰ ਰਾਊਂਡ ਅਪ ਕਰਕੇ ਜੋ NDPS ਐਕਟ ਦੀਆਂ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਨੇ ਉਹਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਦਿਆਂ ਹੋਇਆ ਇਸਦੀ ਜਦੋਂ ਸਰਚ ਕੀਤੀ ਤਾਂ ਇਸਦੀ ਸਰਚ ਦੇ ਦੌਰਾਨ 500 ਗ੍ਰਾਮ ਹੈਰੋਇਨ ਜਿਹੜੀ ਬਰਾਮਦ ਹੋਈ, ਜਿਹੜੀ ਕਿ ਇਹ ਕਿਸੇ ਨਿਗਰੋ ਦੇ ਪਾਸੋਂ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਸਪਲਾਈ ਦੇ ਲਈ ਸੀ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਇਹਦਾ ਦਿੱਲੀ ਤੋਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲਈ ਕਾਫੀ ਵਾਰ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਇਹਦਾ ਗੇੜਾ ਵੱਜਿਆ ਕਿ ਇਹ ਸਪਲਾਈ ਦਿੰਦੀ ਸੀਗੀ। ਇਹਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕੀਤਾ, ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਉਸਦੇ ਖਿਲਾਫ NDPS ਐਕਟ ਦੇ ਤਹਿਤ ਪਰਚਾ ਰਜਿਸਟਰ ਕਰਕੇ
इसनों कोर्ट के पेश किया जिसका तीन दिन का रिमांड जोड़ा मिले वो सोमवार को दोबारा असं कोर्ट के पेश करना है। ये तो असं पुछगिछ होर ज़्यादा डूंगाई पुछगिछ कर रहे हैं कि जे कोई सबू होर यदा लीक ट्रैफिक नज़र आए तो उन्होंने भी गिरफ्तार किया जा सके। रूपनगर जेल विच बंद एक हवालाती अमनदीप सिंह उर्फ लाडी जिला तरन तारण ने जेल दे अंदर बनी एक स्टोर रूम विच फाह लगा के अपनी जीवन लीला समाप्त कर ली। जेल अधिकारियों अनुसार वह अज सवेरे करीब 10:30 जेल अंदर बने गुरद्वारा साहिब विच रोजाना की तरह पाठ करन गया सी, पर जदों कुछ होर हवालातियों ने देखा तो वह नेड़े बने एक स्टोर विच पखे नाल लटक रहा सी। उसनों सिविल हस्पताल रूपनगर ले जाया गया जिथे डॉक्टर ने उसनों मृतक ऐलान दिता। पुलिस ने लाश नूं कब्जे विच लैके अगली कार्रवाई आरंभ दी है। गुरु हर सहाय शहर के फिरोजपुर फरीदकोट रोड से ट्रैक्टर ट्राली यूनियन के मैंबरों वालों ट्रैक्टरों की बैटरी चोरी करते दो चोरों को काबू किया गया है। इस मौके मौजूद ट्रैक्टर ट्राली ड्राइवर वालों इन्हों की जम के छित्र परेड की गई तो उस बाद पुलिस के हवाले कर दिया गया। इस अजीत खबरों का यह बुलेटिन खत्म होंगे। कुछ होर नवी खबर फिर तो हाजिर होवेंगे। तद तक लिए आज्ञा दौ। सत श्री अकाल।